तो अभी हम लोग है समृद्धि महामार्ग में। आज हम लोग जा रहे हैं आज इगतपुरी। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज रणधीर एंड यू आर वाचिंग टेक रणधीर। सो आ गया हूँ मैं आज एक वापस नया ट्रैवल ब्लॉग लेके। एंड मेरी दीदी, जीजू, मेरा भांजा, साइनी, सब हम लोग जा रहे हैं अभी रोड ट्रिप पे। सो लेट्स स्टार्ट। तो समृद्धि महामार्ग पे अभी मैं चला रहा हूँ कार और 80 to 100 की स्पीड पे। एंड सामने एक टनल आने वाला है और यहाँ पे बहुत ही अच्छा लग रहा है गाड़ी चला के, क्योंकि रोड बहुत स्मूथ है एंड पूरा स्ट्रेट रोड है। बहुत ही अच्छा बना है ये रोड। सामने दिखाइए एक बार रोड कैसा है। देखिए ये टनल पे वो awesome। 80 to 100 की स्पीड तो काफ़ी नॉर्मल है यहाँ पे। लास्ट वाला लेन जो है 120 का है, बीच वाला 100 का है जिसमें मैं चला रहा हूँ, लेफ्ट साइड वाला 80 का है। तो मोस्टली मैं प्रीफर कर रहा हूँ थर्ड एंड सेकेंड लेन के बीच में स्विच करने की। 9 o'clock से हम लोग निकले थे घर से एंड अभी 12 नहीं बजा है, तो ऑलमोस्ट 3 आवर्स के पहले हम लोग पहुँच गए अभी रिसोर्ट पे। तो थैंक्स टू द समृद्धि महामार्ग 2.5 से 3 घंटे के अंदर हम लोग ऑलरेडी पहुंच गए थाना से लेके यहाँ तक। सो अभी चलते हैं हम लोग रिसेप्शन पे। ये मेरे पीछे रिसेप्शन एरिया है एंड यहाँ पे हम लोग चेक इन करने जा रहे हैं। अब ये कार पार्क हो चुका है एंड हम लोग आज का बंगला है दिस वन। इट्स फुल ग्रीनरी फ्रॉम आउटसाइड। चलते हैं अभी अंदर। तो एंट्रेंस पे ऐसे सिटिंग एरिया दिया हुआ है जो इवनिंग टाइम में बहुत अच्छा लगने वाला है। हमें मिला है शहर ग्रीन्स एंड शहर मेडोस। तो शहर ग्रीन्स के अंदर चलते हैं अभी। तो एंट्रेंस पे यहाँ पे कुछ पानी के बोतल, चिप्स, ये सब रखा हुआ है। यहाँ पे अपना लगेज रखने के लिए स्पेस दिया हुआ है। पहले चलते हैं मेन अट्रैक्शन वॉशरूम की तरफ। तो शावर के लिए अलग से जगह दिया हुआ है यहाँ पे, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब देखोगे तो ओह नाइस। यहाँ पे वेस्टर्न टॉयलेट एंड देन ये साइड पे हैंड वॉश एंड ऑल। चलते रूम के अंदर। तो इट्स ए ह्यूज रूम यू कैन से विथ अ किंग बेड। तो पहले तो इस तरफ आपका एक सिटिंग एरिया मिल जाता है एंड यहाँ पे एक चेयर दिया हुआ है। बेड ह्यूज साइज का है, ऊपर एसी है एंड देन ये कॉटेज पैटर्न में आपका टॉप में दिया हुआ है। एंड इस रूम से मेन अट्रैक्शन अभी दिखाते हैं आपको इस पर्दे के पीछे। सो वंस यू ओपन दिस, ओह लेट्स ओपन इस कंप्लीटली। तो ये देखिए, ऑसम, जस्ट ऑसम। तो ये यहाँ पे बाहर 2 कुर्सी रखा हुआ है सिटिंग के लिए एंड सो पीसफुल यार। जस्ट इसके बाजू में से यहाँ पे ग्रीनरी है, गार्डन एरिया। ये हम लोगों का रूम एंड ये गार्डन एरिया। पोस्ट मानसून ये बहुत अच्छा लगेगा। अभी तो यहाँ पे पहाड़ के ऊपर सारा ग्रीनरी चला गया, ऑलमोस्ट पूरा येलो हो गया है। चेकिंग करने के बाद हम लोग लंच के लिए बाहर गए थे एंड बाहर लंच करके वापस आ गए अभी। एंड
रूम में जाके थोड़ा फ्रेशन अप वगैरह हुआ एंड देन वापस अभी आ चुके हैं यहाँ पे पूल में। एंड ये कॉमन पूल है जो सबके लिए एक्सेसिबल है एंड ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा पूल है। देखिए तो एक लार्ज पूल है, ये साइड पे किड्स सेक्शन है एंड ये कॉमन पूल है एडल्ट्स के लिए। एंड अभी तो ये सूख गया है, मानसून के बाद ये बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए मेरे भांजे को मस्ती करते हुए, ओए बहुत मस्ती चालू है। में ये बंगलो पैटर्न्स के सारे रूम्स हैं, इसमें से ये जो लास्ट एस वाला रूम है ये हम लोगों को दिया गया है। ये ग्राउंड मैरिज लॉन के लिए यूज़ होता है। तो कल एक शादी थी जिसका ही ये सब डेकोरेशन है एंड अब ये सब खोल रहे सब। दूसरा मैरिज लॉन है जो दूसरे ग्राउंड भी कल ही शादी थी, ये भी आज ओपन हो रहा है सब। तो अभी देखिए यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हैं, यहाँ पे भी एक बड़े ग्राउंड है, आप बड़े ग्रुप पे आए हो तो ऐसे खेल सकते हो। Excellent. সন্ধ্যাবেলা টিফিন দিচ্ছে না, রাতে খেতে হবে না, সেই জন্য সকালে দিনে খাই, বুঝতে পারছি। नाइट के टाइम पे व्यू देखिए, ये पार्किंग एरिया है। Roots Cafe. The theme of this property is all about nature. तो इस वजह से चारों तरफ आपको हरा भरा ग्रीनरी एक बहुत अच्छा सा फील देता है।
नाइट में ये व्यू देखिए कितना खूबसूरत है। इसका भी ऑप्शन है, तो ये चालू हो गया अपना खुद के बिल्डिंग बनाने। यहाँ पे कैरम बोर्ड है, चेज है, सो यू कैन स्पेंड योर इवनिंग टाइम है। लूडो खेलने आ गए। चलो चलो चलो, ये just look at this sky, the pollution free sky, the silent night, the million stars. मेरे हाथ में बस 2 कार्ड है, देखते कौन जीतता है। +4 खा खा के हाथ में कितने सारे कार्ड्स हो चुके हैं, देखो जूम करके दिखाता हूँ। लास्ट कार्ड है और मेरे हाथ में ये रहा और मैं जीत गया, ये। सुबह सुबह भी 7:30 बज रहा है एंड ये बालकनी से देखिए अभी सनराइज आपको दिखाते हैं। ये प्रॉपर इस साइड है, बहुत ही अच्छा लग रहा है सुबह सुबह। ये देखिए just look at the peace and the calmness in the morning. ये प्लेस नेचुरली नेचर के बहुत ही क्लोज हैं, बहुत अच्छे से डेकोरेटेड है। प्लांट्स तो खूब सारे हैं, फ्लावर्स हैं एंड इट्स वेरी क्लोज टू द नेचर। ठंडी की टाइम है तो मौसम अभी और भी बहुत अच्छा है। ये एक जगह है जिसका नाम है मचान एंड ये मेरे पीछे है, तो यहाँ पे चढ़ के आप सनराइज़ या फिर सनसेट देख सकते हो। तो एक बार चढ़ के देखते कैसा दिखता है। अभी तो काफ़ी टाइम हो गया है सनराइज़ होके, तो लेट्स सी एंड गो देयर। चलो चलो ऊपर चलो, हैं ऊपरे चलो उठो। ये अभी मैं मचान की ये जो सिटिंग एरिया है इसके ऊपर आ चुका हूँ एंड अभी ये सनराइज़ पूरा हो चुका है। ये मैरिज लॉन वाला एरिया है
जो कल आपको दिखाया था। एंड चारों तरफ ये ग्रीनरी, ये सामने फूड कोर्ट दिख रहा है। यहाँ पे ऐसा सिटिंग एरिया है। ये फूड कोर्ट एरिया, ये प्लेग्राउंड एरिया, या फिर अनदर लॉन। एंड ये कितना अच्छा लगेगा मॉनसून एंड मॉनसून के बाद फुल ग्रीनरी रहेगा। इतने क्लोज है माउंटेन के। चाय लेके हम लोग आ गए मचान में एंड यहाँ पे बैठ के चाय पीने वाले हैं सब लोग। सब लोग हाय कर दो। हाय। तो बहुत ही अच्छा लग रहा है अभी। मजा। तो ये चाय की मजा लेते हुए सब लोग। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग तो काफी पहले हो चुका है, अभी चाय के साथ वापस से मॉर्निंग हो रहा है। देखो उसके बच्चे को लेके आ गया ये, देखो ये देखो आ गया ये, रुका हुआ है। हम लोग नीचे उतरेंगे। आले आले बापले, आले आओ पेट करने के लिए। देखो आदर करो, करो आदर करो। देखो ना ना ना, ऊपर नहीं चढ़ना बेटा, ऊपर नहीं चढ़ना। ये आए मेरे भांजा से मिलने के लिए, छोटू सा। और ये देखो क्या कर रहा है ये। गुड बॉय, गुड बॉय, गुड बॉय। जाओ जाओ जाओ। अच्छा देखो गया, करो करो, जाओ आदर करो मामा, आदर करो बेबी के, करो किच्ছু করবে না, করো আস্তে আস্তে করো। আস্তে পিঠে হাত দাও, আস্তে করে দাও, আস্তে করে হাত দাও, মাথায় হাত দাও। কোলে উঠতে চাইবে? এই তো এই তো। So they are saying hi from the Machan. ब्रेकफास्ट करने के बाद अभी फ्रेशन अप वगैरह हो गए एंड आज हम लोग यहाँ से चेकआउट करके निकलने वाले। तो फूड के बारे में बता देते हैं। तो हम लोगों ने ऑल प्लान इंक्लूसिव लिया था, जो हमारे कॉस्ट के अंदर सारे मील्स इंक्लूडेड थे। तो या तो लंच या तो डिनर, दोनों में से एक ऑप्शन था। तो लंच हम लोगों ने बाहर कर दिया था एंड इवनिंग में हमें हाई टी मिला, देन रात में डिनर एंड मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट। सो यहाँ पे नॉन वेज का ऑप्शन नहीं है, तो वेज ऑप्शंस है एंड मोस्टली बफेट रहता है। एंड देन हाई टी में भी काफ़ी सारे ऑप्शंस थे। तो आई वुड सजेस्ट कि आप सारी मील इंक्लूसिव ले लो, तो आपको सस्ता भी पड़ेगा एंड देन काफ़ी अच्छा भी रहेगा, इनकॉन्वीनियंस कुछ भी नहीं फील होगा। तो अभी यहाँ से हम लोग चेकआउट करेंगे। अंदर निकलने के यहाँ से भवाली डैम करके एक है, 1.5 से 2 किलोमीटर है, 10 to 15 मिनट्स बोल रहे हैं। अभी चेकआउट करने के लिए मैं ड्राइवर को बोल देता हूँ, गाड़ी लेके आ जाएंगे। यहाँ से सामान सब पैक करके हम लोग डायरेक्ट चेकआउट के लिए निकलेंगे। ऐसा गोल्फ कार है जो आपको रिसोर्ट के अंदर एक रूम से दूसरे रूम तक लेके जाएगा, रेस्टोरेंट तक। दोस्तों इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते, मिलते हैं आपको एक नया लोकेशन में, एक नया स्टोरी के साथ, एक न्यू ट्रैवल ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। टेक रणधीर, सी यू, बाय बाय।